इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप अपनी कोई से भी मोबाइल में किसी का भी मोबाइल का टूथ डाल सकते हैं, जैसे कि आईफोन का टूथ डाल सकते हैं या फिर सैमसंग का टूथ डाल सकते हैं। कोई सी वाले कोई सा भी टूथ डालते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी मैं आपको बताता हूँ। तो आपके लिए सबसे पहले जाना है आपको प्ले स्टोर पर, या प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको सर्च करना है ज़ीडेज सर्च करने के बाद ये आ गया ज़ीडेज हमारा। ज़ीडेज आ गया यहाँ पे, ये हमारा। इसको मैंने पहले से इंस्टॉल करा, आप इसे इंस्टॉल करके ऑन कर लिएगा तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का देगा। ये ऐसा होगा, ये ऑन आपको दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पे ऑन होगा, ये ऑन हो गया। थोड़ी सी लोडिंग लेगा, नेटवर्क के ऊपर है वो कितने देर में चल रहा है। ये हो गया हमारा ऑन हो गया। यहाँ पे हमारा ऑन हो गया। यहाँ पे हम किसी मोबाइल का सर्च करते हैं, जैसे कि समझ लो हम आईफोन का सर्च करते हैं। यहाँ पे हम आईफोन का सर्च करते हैं, आईफोन सर्च करा हमने और आईफोन का यहाँ पे आ गया है हमारे पास। यहाँ पे रिंगटोन चाहिए, नोटिफिकेशन चाहिए, जो चाहिए आपको वो मिल जाएगा। यहाँ पे हमें रिंगटोन चाहिए। यहाँ पे ये देखिए कई सारे आ गए। यहाँ पे इसको ऑन करते हैं। यहाँ पे ये आईफोन का टूल है, आईफोन 4S का भी टूल है। यहाँ पे आईफोन 8 का भी है। यहाँ पे मेरा आईफोन रिमेक्स भी, ये भी मिल जाएगा। और भी आपको प्रोफेशनल चाहिए तो आपको यहाँ से भी मिल जाएंगे। ये रहा रिंगटोन में जाने के बाद यहाँ पे आ गया इसका प्रोफेशनल वाला। देख सकते हैं आप, ये प्रोफेशनल वाला आपको मिल जाएगा। इसके अलावा ये रहा आईफोन का एक्स वाला टूल, आईफोन एक्स का टूल ये रहा। और भी कई सारे टूल मिल जाएंगे आपको इसके अंदर, जो आप चाहे वो मिल जाएगा आपको। यहाँ पे सैमसंग का भी मिल जाएगा, यहाँ पे सर्च कर लें आप। इसके अलावा इसके अंदर आपको और मिल जाएंगे वॉलपेपर बहुत सारे अच्छे देख सकते हैं। यहाँ पे सारे वॉलपेपर है HD में, वो भी आपके मोबाइल के हिसाब से, रिजल्ट के हिसाब से सब कुछ। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दिएगा, शेयर कर दिएगा और सब्सक्राइब कर दिएगा। मेरे चैनल को बराबर जो बेल आइकन उसको भी दबा दिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।